ठंड का तो इतना बुरा हाल हुआ पड़ा है कि कंबल को ठंड लग जाए, इसलिए कंबल को भी कंबल देके फिर ऊपर लेके सोना पड़ेगा यार, कहीं कंबल को न ठंड लग जाए। मगर कंबल पहले कंबल से निकल के दूसरे कंबल लाएगा कौन? ठंड बहुत है। सही बात है, सही बात है, पॉइंट है ना? पॉइंट है।